पंजाब आज पानी में नहीं, दर्द में डूबा है। जिन घरों में कभी बच्चों की हंसी गूंजती थी, आज वही घर पानी में डूबे हुए हैं। वह दीवारें जो सालों मेहनत करके खड़ी की थी, पल भर में बह गए। वह खेत जिनमें सपनों की फसल उगाई थी, आज वहां सिर्फ कीचड़ है। यह मंजर बताता है, जिंदगी भर इंसान घर सामान जोड़ता है, पर असली दौलत कभी ऐंठ पत्थर नहीं होती। असली दौलत होती है वह लोग जो साथ खड़े रहते हैं, जो हाथ पकड़ते हैं जब सब कुछ खो जाए। क्योंकि सोचो, जरा घर दोबारा बन सकता है, सामान फिर से खरीदा जा सकता है, पर जो जिंदगियां चली गई फिर वापस कभी नहीं आएगी। इस बाढ़ से लड़ते पंजाब को सिर्फ दुआ नहीं, हम सबका साथ चाहिए।